ये है लुसेंट की किताब, जो आर्मी की अभी भर्ती निकली हुई है नर्सिंग असिस्टेंट की, उसके लिए बहुत ही रामबाण साबित हो सकती हैं। सिर्फ 250 रुपयों की ये किताब है। देख सकते हो 270 लिखे हुए हैं, 250 में आपको बाज़ार में कहीं पर भी मिल सकती हैं। और इसमें सब कुछ दिया हुआ है, भूगोल, इतिहास वगैरह, ठीक है, और संविधान वगैरह भी दिया हुआ है इसमें। और भौतिक ये मोस्ट है, देखो भौतिक विज्ञान, रासायनिक विज्ञान और जीव विज्ञान, ये नर्सिंग असिस्टेंट में, तो उसमें ये आपके काफ़ी मस्त हो सकती हैं। काफ़ी अच्छी बुक लगी मुझे। आप कमेंट में बताइएगा आपको कैसी लगी। इसमें सब आपका सिलेबस विस्तृत रूप से दिया गया है। बहुत ही मस्त किताब है।